Dear students, exercise 5.5, question 11, differentiate the function with respect to x, x cos x raised power x plus x sin x raised power 1 over x. Let us suppose first function equal to u and second function equal to v. The total value ban gayi y, use y consider kar lete hain, y is equal to u plus v. Differentiating both sides with respect to x, dy by dx is equal to du by dx plus dv by dx. इसे एक नंबर डाल दो. आप पहले u ले लेते हैं. u की वैल्यू x cos x raised power x. Taking log on both sides, यह आ गया log u is equal to log of x cos x raised power x. अब जी x है ना, जी आगे चल जाएगा. log u is equal to x log of x cos x. अब इसे करते हैं differentiate. Differentiating both sides with respect to x, log u की differentiation होती है 1 over u, u की होगी with respect to x du by dx. तो जहां product तो वाला फार्मूला लगेगा, डिफरेंशिएशन ऑफ प्रोडक्ट वाला रूल, फर्स्ट फंक्शन इनटू डी बाय डी एक्स ऑफ सेकंड फंक्शन, सेकंड ये सारा ही है लॉग ऑफ एक्स डॉट कॉस एक्स प्लस सेकंड फंक्शन ये सारा ही है लॉग एक्स कॉस एक्स प्लस डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन एक्स. तो ये आ गया इक्वल टू x log of d by dx of log x cos x होगी. इसकी डिफरेंशिएशन होगी 1 by x cos x. तो d by dx of x cos x plus log of x cos x d by dx of x इसकी 1 होगी equal to. तो जी एक्स के साथ तो एक्स कट गया, 1 ओवर कॉस एक्स. तो जहां प्रोडक्ट वाला रूल लगना, फर्स्ट फंक्शन इनटू डी बाय डी एक्स ऑफ कॉस एक्स प्लस कॉस एक्स इनटू डी बाय डी एक्स ऑफ एक्स प्लस लॉग ऑफ एक्स कॉस एक्स इक्वल टू du बटा dx. अब u दूसरी तरफ ले जाते हैं, u इनटू 1 ओवर cos x. तो j हो गई x cos x की माइनस sin x प्लस cos x d by dx ऑफ x 1 होती है बटा cos x plus log of x cos x. जे cos x काट दो, दो बन जाने, जे तो एक 1 over cos x है ना, जे इसके साथ ही है. तो जे cos x नहीं लगना नीचे. जो u की value x cos x raise power x इसे replace कर देते हैं, x cos x raised power x
ਇੰਟੂ ਜੇ ਕੋਸ ਐਕਸ, ਜੇ ਬਣ ਗਿਆ ਐਕਸ ਮਾਈਨਸ ਐਕਸ ਸਾਈਨ ਐਕਸ, ਜੇ ਕੋਸ ਐਕਸ ਇਸਕੇ ਨੀਚੇ ਵੀ ਲਿਖ ਦੇਤੇ ਹੈ ਪਲੱਸ ਕੋਸ ਐਕਸ, ਜੇ ਕੋਸ ਐਕਸ ਇਸਕੇ ਨੀਚੇ ਵੀ ਆ ਜਾਣਾ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ, ਪਲੱਸ ਲੋਗ ਆਫ ਐਕਸ ਕੋਸ ਐਕਸ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਐਕਸ ਕੋਸ ਐਕਸ ਰੇਜ਼ਡ ਪਾਵਰ ਐਕਸ, ਜੇ ਬਣ ਗਿਆ ਮਾਈਨਸ ਐਕਸ ਟੇਂਜੈਂਟ ਐਕਸ, ਪਲੱਸ ਜੇ ਕੱਟ ਗਿਆ ਵਨ, ਪਲੱਸ ਲੋਗ ਆਫ ਐਕਸ ਕੋਸ ਐਕਸ। ਇਸੇ ਠੀਕ ਢੰਗ ਸੇ ਲਿਖ ਦਿੱਤੇ ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ, ਐਕਸ ਕੋਸ ਐਕਸ ਰੇਜ਼ਡ ਪਾਵਰ ਐਕਸ, ਵਨ ਆਗੇ ਲਿਖ ਦਿਓ ਮਾਈਨਸ ਐਕਸ ਟੇਂਜੈਂਟ ਐਕਸ, ਪਲੱਸ ਲੋਗ ਆਫ ਐਕਸ ਕੋਸ ਐਕਸ। ਅਬ v ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਐਕਸ ਸਾਈਨ ਐਕਸ ਰੇਜ ਪਾਵਰ ਵਨ ਓਵਰ ਐਕਸ ਕੋ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰਤੇ ਹੈਂ। ਲੋ ਜੀ ਵੈਲਿਊ ਲਿਖ ਲਈ ਹੈ, ਜੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਲੋਗ ਲੈਤੇ ਹੈਂ, ਟੇਕਿੰਗ ਲੋਗ ਔਨ ਬੋਥ ਸਾਈਡਸ ਲੋਗ v ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਲੋਗ ਆਫ ਐਕਸ ਸਾਈਨ ਐਕਸ ਰੇਜਡ ਪਾਵਰ ਵਨ ਓਵਰ ਐਕਸ। ਅਬ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰਤੇ ਹੈਂ, ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟਿੰਗ both sides with respect to x, ਇਹ ਬਣ ਗਈ log v ਕਾ ਹੋਤਾ 1 ਓਵਰ v, ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ dv ਓਵਰ dx v ਕਾ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ x, ਜੇ 1 ਓਵਰ x ਨਾ ਆਗੇ ਚਲ ਜਾਣਾ, ਇਸੇ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਹਾਂ ਇੱਕ ਸਟੈਪ, 1 ਓਵਰ x log ਆਫ x ਸਾਈਨ x। ਤੋ ਜੇ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਵਾਲਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਲੱਗੇਗਾ, ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਵਾਲਾ ਲਿਖਤੇ ਹੈਂ, ਵਨ ਓਵਰ ਐਕਸ ਇੰਟੂ ਡੀ ਬਾਈ ਡੀ ਐਕਸ ਆਫ ਲੋਗ ਐਕਸ ਸਾਈਨ ਐਕਸ, ਪਲੱਸ ਸੈਕਿੰਡ ਫੰਕਸ਼ਨ ਇੰਟੂ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਆਫ ਫਸਟ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 1 ਓਵਰ x, ਲੋਗ ਆਫ x ਸਾਈਨ x ਕਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਹੋਤਾ ਹੈ 1 ਓਵਰ x ਸਾਈਨ x। ਅਬ ਇਸਕਾ ਫਿਰ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਲਿਖਣਾ ਡੀ ਬਾਈ ਡੀ ਐਕਸ ਆਫ x ਸਾਈਨ x, ਚੇਨ ਰੂਲ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪਲੱਸ ਲੋਗ x ਸਾਈਨ x ਇੰਟੂ ਡੀ ਬਾਈ ਡੀ ਐਕਸ ਕਾ ਜੋ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵੋ ਹੋਤਾ ਹੈ x ਕੀ ਪਾਵਰ ਮਾਈਨਸ ਵਨ ਹੈ ਨਾ, ਤੋ ਜੇ ਮਾਈਨਸ ਵਨ x ਕੀ ਪਾਵਰ ਮਾਈਨਸ ਟੂ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਨਾ ਇਸਕਾ, ਤੋ ਜੇ ਮਾਈਨਸ ਵਨ ਓਵਰ x ਸਕੇਅਰ ਹੋਗਾ, ਮਾਈਨਸ ਵਨ ਓਵਰ x ਸਕੇਅਰ ਐਸੇ। ਤੋ ਜਹਾਂ ਬਰੈਕਟ ਕਲੋਜ ਕਰ ਲਓ, ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਵਨ ਓਵਰ x ਇੰਟੂ 1 ਓਵਰ x ਸਾਈਨ x। ਅਬ d ਬਾਈ ਡੀ ਐਕਸ ਆਫ x ਸਾਈਨ x ਜਹਾਂ ਵੀ ਰੂਲ ਲੱਗਣਾ, ਤੋ ਜੇ ਲੱਗੇਗਾ ਫਸਟ ਫੰਕਸ਼ਨ ਇੰਟੂ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਆਫ ਸੈਕਿੰਡ ਪਲੱਸ ਸਾਈਨ x
into derivative of x, ये प्लस माइनस माइनस बन गया, 1 ओवर x स्क्वायर log x sin x बन गया, log x into sin x इक्वल टू, आप जरा ध्यान से, क्योंकि ये ब्रैकेट के अंदर है ना, तो जहां ब्रैकेट बंद भी हो रही है इस जगह पर, ये बन गया 1 ओवर x स्क्वायर sin x into x d by dx of sin x cos x plus sin x d by dx of x 1 minus 1 by x square log x into sin x. लो इसे अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये डिनोमिनेट नीचे चल जाएगा ना, चलो एक स्टेप और कर देता हूँ, x cos x बटा sin x x स्क्वायर sin x माइनस 1 ओवर x स्क्वायर log x sin x. लो जहां देखो जी, इसको ऐसे सेपरेट कर देते हैं, जी एक्स स्क्वायर तो एलसीएम ही आ गया ना सीधा, चलो ऐसे आपको समझ नहीं लगनी, मैं ऐसे लिखता हूँ 1 ओवर एक्स स्क्वायर, इसको थोड़ा बाहर लिख देता हूँ, एक्स कॉस एक्स बटा साइन एक्स प्लस साइन एक्स बटा साइन एक्स माइनस 1 ओवर एक्स स्क्वायर लॉग एक्स साइन एक्स. आप देखो जी आ गया 1 ओवर x स्क्वायर x cos बटा sin cot, कोटेंजेंट x होता है ना, प्लस 1 माइनस 1 ओवर x स्क्वायर log ऑफ x sin x. अब एलसीएम ले लो, x स्क्वायर एलसीएम आ गया, ये बन गया x cot x प्लस 1, डिनोमिनेटर तो एक जैसा ही है, माइनस log x इंटू साइन एक्स, ये वैल्यू आ गई. अभी डीवी बटा डीएक्स की आनी वैल्यू, अभी वी को क्रॉस करना हमने, तो डीवी बटा डीएक्स हम जहां लिख देते हैं, वी को क्रॉस कर देते हैं, ये वी है ना, इसको दूसरी तरफ क्रॉस कर देते हैं, इधर वी इंटू ऐसे, ये इकट्ठे है ना, जहां ब्रैकेट डालो जरा अच्छा लगता है, एक्स साइन एक्स, और कोई बात नहीं, ऐसे इकट्ठे है ना, एक्स साइन एक्स ऐसे. अब वी की वैल्यू, जहां वी साइन एक्स की पावर 1 ओवर एक्स इक्वल टू एक्स साइन एक्स रेज्ड पावर 1 ओवर एक्स एक्स कॉट एक्स प्लस 1 माइनस लॉग ऑफ एक्स साइन एक्स बट्टा एक्स स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज. अब डी यू बटा डी एक्स एंड डी वी बटा डी एक्स की वैल्यू 1 में पुट कर देनी है, जी 1 है, तो करते हैं पुट. लो जी जो वैल्यू मैंने निकाली थी डी यू बटा डी एक्स की, जहां निकाली है डी यू बटा डी एक्स, तो ये सारी वैल्यू मैंने जहां लिख दी है,
तो अब मैं वैल्यू डीवी बटा डीएक्स की लिख रहा हूं, जो जे है एक्स साइन एक्स की पावर 1/x इंटू एक्स कॉट एक्स प्लस 1 माइनस लॉग ऑफ एक्स साइन एक्स ब्रैकेट क्लोज बटा एक्स स्केयर, ए स्केयर ब्रैकेट बंद कर दो, जहां ए स्केयर ब्रैकेट ऐसे बंद कर दो। ये साइन एक्स है लास्ट में, साइन एक्स, जहां आपने ना एक ब्रैकेट और डाल देनी है जब जू से मल्टीप्लाई किया है ना हमने, ऐसे पूरी ऐसे यू ने सभी से मल्टीप्लाई होना है ना, यू की वैल्यू हमने रिप्लेस की फिर एक्स कॉस एक्स, फिर ये ब्रैकेट एक पूरी जहां तक पढ़नी है, तो ऐसे जहां तक एक ब्रैकेट डाल लेनी है अपने, जहां स्क्वेयर ब्रैकेट दो तो एक करली कर लो ऐसे, ये एक करली ब्रैकेट ऐसे कर लो, करली डालनी आती है ना आपको ऐसे, तो ये एक करली कर लेनी है। लो जहां भी स्क्वेयर ब्रैकेट होगी एक, अब ठीक आंसर आ गया।